ये दिल जो बरसों से था खाली खाली सा, किसी के आने से सजा दीवाली सा। जगे हैं दरवाजे किसी की आहट से, सवेरा होता है किसी की करवट से। मैं सोचा करता हूँ यही तन्हाई में कि चंदा उतरेगा मेरी अंगनाई में। नसीबों वाली ने कान की बाली ने चौथ की थाली